السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کل سب سے مشکل کام جو ہے وہ ہے صحیح اسلام پر عمل کرنا۔ اگر آپ صحیح اسلام پر عمل کرنے کی کوشش کریں گے تو جو دنیا رسم و رواج اور دنیا کے طور طریقوں میں جکڑی ہوئی ہے وہ آپ کو طعنے دے گی۔ جیسا کہ آپ نے یہ سنا ہوگا کہ زیادہ جب قرآن مجید گھر کی عورتیں پڑھتی ہیں تو دوسری بزرگ خواتین گھر کی کہنے لگتی ہیں، بیٹا زیادہ قرآن مت پڑھو ورنہ مصیبت آئے گی، نقصان ہو جائے گا۔ تو اگر زیادہ قرآن کوئی پڑھ رہا ہے تو یہ اس پر ایک بہت بڑا مشکل کام ہو رہا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ 10 لوگ اس کو ٹوکنے والے مل جاتے ہیں۔ کوئی خاتون زیادہ نمازیں پڑھ رہی ہے تو اسے 4 لوگ ٹوکنے والے مل جاتے ہیں۔ یعنی صحیح اسلام پر عمل کرنا بہت مشکل ہو گیا ہے۔ رسم و رواج، بدعات و خرافات یہ اتنی زیادہ پھیل گئی ہیں کہ صحیح چیز مان پڑ گئی ہے اور غلط چیز سامنے ہے۔ اس میں سے میں آپ لوگوں کے سامنے روزانہ کلیئر کر رہا ہوں شب برات سے ریلیٹڈ چیزیں۔ شب برات سے ریلیٹڈ غلط چیزیں اتنی زیادہ عام ہو گئی ہیں کہ صحیح چیزیں بالکل پیچھے چلی گئی ہیں۔ اور ہمارا جو دل ہے نا، وہ ایسا ہے کہ چمک دھمک والی چیز کو بہت جلدی سے انسانی طبیعت قبول کرتی ہے۔ چمک دھمک والی چیز تھوڑی سی یونیک ہو، طور طریقہ بدلا ہوا ہو، کیونکہ نفس جو ہے نا وہ نئی چیزوں کو پسند کرتا ہے۔ ہمارا مائنڈ، ہماری آنکھیں، ہمارا ذہن جس چیز کو روزانہ دیکھتا ہوا آ رہا ہے تو اس کی تھوڑی سی ویلو کم ہو جاتی ہے، تھوڑی سی نہیں بلکہ بہت کم ہو جاتی ہے۔ اس کا جیتا جاگتا ادھارن میں آپ کو دیتا ہوں۔ ادھارن اس لیے بول رہا ہوں، ہندوستانی آپ کبھی کبھی لگنا بھی چاہیے نا۔ تو اس کا جیتا جاگتا ادھارن میں آپ کو دیتا ہوں۔ جیسے اگر آج رزق کی پرابلم چل رہی ہے لوگوں کو، تو لوگ پوچھتے ہیں کہ مفتی صاحب کوئی دعا بتائیں رزق میں تنگی ختم ہو جائے، تو ہم ان سے کہتے ہیں سورہ واقعہ پڑھو۔ تو وہ کہتے ہیں بھائی اس میں کیا خاص بات ہے، کوئی دوسرا عمل بتائیں، یہ تو ہم روزانہ ہی پڑھتے ہیں، ہے نا۔ اسی طریقے سے لوگوں سے پوچھو بھائی، وہ لوگ پوچھتے ہیں کچھ بتائیں پڑھنے کو، ہم کہتے ہیں سورہ یاسین روزانہ پڑھو۔ تو لوگ کہتے ہیں مفتی صاحب یہ تو روزانہ ہی پڑھ رہے ہیں، ہم کچھ الگ سا بتائیں۔ لیکن اگر اسی چیز کو ہم ایسے بتا دیں کہ یہ فلیتا لے جاؤ، پھر اس کو ایسے جلانا، پھر اس کے بعد اس کو جلا کے اس کی راکھ کو زمین میں دفن کر دینا، اور پھر مغرب کے بعد آپ اٹھنا، لیٹ کے دعا کرنا، تھوڑا سا الگ بتا دیں، تو اس کو طبیعت بہت جلدی سے ایکسیپٹ کرتی ہے اور اس کو ہم لوگ بخوشی کرنے کو تیار ہو جاتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ یونیک ہے ایک دم۔ لیکن اگر سنت طریقے بتائے جائیں کہ بھائی سورہ واقعہ پڑھ لینا، سورہ یاسین پڑھو، درود شریف پڑھو، صلاۃ الحاجت پڑھو، تہجد پڑھو، تو طبیعت بہت جلدی خوش نہیں ہوتی اس چیز پر۔ کیوں؟ کہہ رہے بھائی یہ تو روزہ نہیں کر رہے ہم۔ تو میں اس چیز کو بار بار آپ لوگوں سے کہتا ہوں، اپنے ویئرز سے، اپنے بھائیوں سے، اور مجھے اپنے دیکھنے والے ناظرین سے، کہ سنت میں جتنا بڑا فائدہ ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے میں جتنا بڑا فائدہ ہے، اتنا بڑا فائدہ کسی اور چیز میں نہیں ہے۔ وہ فائدہ ہماری آنکھوں سے ہمیں نظر نہیں آ رہا ہے، لیکن یاد رکھیے آخرت میں وہ فائدہ اتنا بڑا نظر آئے گا کہ آپ سوچو کہ کاش ساری زندگی سنتوں پر عمل کرتے ہوئے گزار دی ہوتی۔ اور دنیا میں بھی فائدہ ہوتا ہے، ضروری نہیں ہے کہ ہماری آنکھیں جن کو دیکھ رہی ہوں وہی فائدہ ہوں۔ ہماری آنکھیں نہیں دیکھ رہی ہوتی ہیں لیکن فائدہ ہو رہا ہوتا ہے سنت پر عمل کرنے کا۔ جیسے ایک بچہ ہوتا ہے نا، ڈاکٹر اس کو انجیکشن لگاتا ہے تو وہ تو سوچتا ہے کہ یار مجھے انجیکشن لگایا جا رہا ہے، لیکن ڈاکٹر اور اس بچے کے پیرنٹس جانتے ہیں کہ بچے کو فائدہ ہوگا اس سے۔ تو بظاہر ہماری آنکھیں نہیں دیکھ رہی ہیں اس فائدے کو کہ سنت پر عمل کر رہے ہیں، سورہ واقعہ روزانہ پڑھ رہے ہیں، سورہ یاسین روزانہ پڑھ رہے ہیں، فائدہ نظر نہیں آ رہا ہے۔ تو ضروری نہیں ہے کہ سنت پر عمل کرنے کا فائدہ ہماری آنکھیں دیکھیں جب ہی فائدہ ہوگا۔ فائدہ ہوتا ہے، سنت کا جتنا بڑا فائدہ ہے، دنیا کے کسی بھی چیز پر عمل کرنے میں اتنا فائدہ نہیں ہے جتنا سنتوں پر عمل کرنے میں فائدہ ہے۔ لیکن اس چیز کو چونکہ طبیعت، میں نے کہا نا کہ طبیعت جو ہے وہ چمک دھمک والی چیزوں میں، تھوڑا سا شور شرابے والی چیزوں کو پسند کرتی ہے، تھوڑا سا یونیک چیزیں ہوں اس کو پسند کرتی ہے۔ اب لوگوں کو اگر بتا دو کوئی کام نہیں بن رہا تو ہم کہتے ہیں حضور نے صحابہ اکرام کو صلاۃ الحاجت سکھائی تھی، وہی صلاۃ الحاجت کی نماز پڑھو آپ 2 رکعت اور اللہ سے دعا مانگو۔ تو وہ کوئی اتنا خاص افیکٹ نہیں پڑتا اس بات پر آج کل لوگوں کو، کیونکہ بھائی صلاۃ الحاجت میں کوئی نماز بھی وہی ہے جو روزانہ وہ 5 وقت کی ہے، وہی نماز ہے صلاۃ الحاجت میں۔ پھر وہی دعا مانگنا جو روزانہ 5 وقت کی نمازوں کے بعد مانگتا ہے، تو آدمی بہت جلدی سے افیکٹ نہیں لیتا ہے، سوچتا ہے یار یہ نماز تو روزہ نہیں پڑھتے ہم، صلاۃ الحاجت کون سی الگ نماز ہے۔ لیکن ایک الگ نماز بتا دی جائے،
कि 50 बार सूर्य इखलास पढ़नी है, 50 बार सूर्य नास पढ़नी है, फिर इस तरीके से सजदे में चले जाना है, दुआ मांगना है, तो इसको जल्दी से तबीयत कबूल करती है। क्यों? क्योंकि यूनिक है। तो इस बात को खूब अच्छे से हमारे तमाम भाई और बहनें समझ लें कि इस्लाम में वो चीज़ें बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद हैं जो सुन्नत से साबित हैं, जिसको हमारे सहाबा ने किया है, हमारे बुज़ुर्गान दीन ने किया है, उन चीज़ों का जितना बड़ा फ़ायदा है वो किसी और चीज़ में नहीं है। और सुन्नत पर अमल करने का जितना फ़ायदा है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों का फ़ायदा इतना है कि जिसको हम सोच नहीं सकते, ये माइंड हमारा सोच नहीं सकता, इतना बड़ा फ़ायदा है, रूहानी भी और जिस्मानी भी, आखरत का भी और दुनिया का भी। उसमें से मैं बात कर रहा था कि शब बारात से रिलेटेड बहुत सारी गलतफहमियाँ फैली हुई हैं। जैसे मैंने आपसे कहा कि इस रात में कोई मखसूस इबादत नहीं है कि इस रात में आप यही मखसूस इबादत करो। इस रात में आप इबादत के जितने काम हैं वो कर सकते हैं। अब एक भाई ने हमारे पास एक पेज भेजा कि मुफ्ती साहब ये देखें, ये पूरा चार्ट है, मस्जिदों में बांटा गया है कि मगरिब के बाद इतनी रकातें पढ़ें, असर मगरिब ईशा के बाद इतनी रकातें पढ़ें, मगरिब के बाद 6 रकातें वो भी इनकी होती हैं। भैया वो तो रोज़ाना की होती हैं, शब बारात के दिन कोई ख़ास नहीं है। ईशा के बाद आप कोई भी नमाज़ पढ़ सकते हैं, कुरान मजीद की तिलावत कर सकते हैं, इसमें कोई तो इबादत में इसी तरीके से रमज़ान की रातें इबादत करने के लिए, जितनी भी रातें शरीयत ने इबादत करने की बताई हैं, तो इबादत का लफ्ज़ है। ये नहीं है कि कोई ख़ास इबादत किसी दिन में हो, कोई ख़ास इबादत किसी दिन में नहीं है। जितने भी दीन के काम हैं जिनसे अल्लाह राज़ी होता है वो सब करना चाहिए इन रातों में। लेकिन अफसोस की बात ये है, एक भाई ने कमेंट किया था कि मुफ्ती साहब आप मौका दे रहे हैं लोगों को बोलने का, क्योंकि अब लोग आपके ख़िलाफ़ बोलेंगे। तो लोगों का काम है ख़िलाफ़ बोलना और मेरा काम है लोगों को सही बात बताना। अगर मैं भी यही सोच करके लोग क्या कहेंगे, लोग कमेंट करेंगे उल्टे सीधे, ये अला बला दुनिया भर की बात है, मैं भी अगर अपने मुंह पे टेप लगा लूँ तो फिर सही बात तो इसी डर की वजह से बिल्कुल बोलनी भी ख़त्म हो जाएगी और आने वाली नस्लें हमारी सही बात को जानेंगी नहीं। तो सही बात बोलना चाहिए, सही बात लोगों को बताना चाहिए और हमारे भाइयों और बहनों को सही बात फॉलो भी करना चाहिए। तो इस रात में कोई मखसूस इबादत नहीं है कि यही आप करोगे जब ये अल्लाह खुश होगा। अल्लाह तो हर उस काम से खुश होंगे जिनसे अल्लाह राज़ी होता है। मेरी इन तमाम क्लिप्स के ज़रिए बस ये एक छोटा सा पैगाम है आप भाइयों के लिए कि आप इबादत करो लेकिन सुन्नत के मुताबिक, सुन्नत के मुताबिक। इस्लाम ने शोर शराबे को पसंद नहीं किया, इस्लाम ने बाइकों को रात के वक्त सड़कों पर दौड़ाने को पसंद नहीं किया और मेले ठेले लगानों को पसंद नहीं किया कि साहब चाय के ठेले भी चल रहे हैं, दही बड़ों के ठेले भी चल रहे हैं, दुनिया भर की चीज़ें चल रही हैं, इन सारी चीज़ों को इस्लाम ने पसंद नहीं किया है। ये इबादत की रात है। जैसे मैंने कहा कि गलत चीज़ को छोड़ना और सही चीज़ को एक्सेप्ट करना ये बहुत मुश्किल काम हो गया है इस ज़माने में। अब चूंकि शब बारात पर बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं, बल्कि अगर मैं ये कहूँ कि 80% गलत चीज़ें मुसलमानों के बीच रायज हैं और 20% जो सही चीज़ें हैं वो 20% ही लोग फॉलो करने वाले हैं, लेकिन चूंकि इस चीज़ का नफ्स आदी हो गया है तो ये छोड़ना बहुत मुश्किल हो गया है, बहुत मुश्किल हो गया है। तो मेरी अपने तमाम भाइयों और बहनों से बस ये दरख्वास्त है कि इस रात में आप जो इस चीज़ में उलझे हुए हो ना कि भाई किस तरह नफले पढ़नी हैं, कौन सी सूरतें कौन सी रकात में पढ़नी है, मैं आपसे कह रहा हूँ कि शरीयत ने इबादत में ये जो 5 वक्त की नमाज़ें हैं इसके अलावा कोई भी इबादत का काम उसमें शरीयत ने बाउंडेशन नहीं लगाई है कि आप ये करोगे तभी होगा वरना नहीं होगा। आप जितनी भी इबादत के काम हैं, कुरान मजीद की तलावत, ज़िक्र व अज़कार, दुरूद शरीफ, इस्तिग़फ़ार, तस्बीह और तमाम तरह के जितने भी दीनी काम हैं वो करिए, इसमें परेशान होने वाली कोई बात नहीं है। अब चूँकि वही वाली बात है कि इंसान की तबीयत एक ये कहती है ना कि अरे भाई ये काम तो हम रोज़ाना करते चले आ रहे हैं, यार ये नमाज़ तो हम रोज़ाना पढ़ते हैं, भाई ये कुरान मजीद तो हम रोज़ाना पढ़ते हैं, ज़िक्र तो हम रोज़ाना कर रहे हैं, तो फिर इस रात में क्या ख़ास हुआ? इस रात में यही ख़ास है कि इस रात में अल्लाह ताला कबूलियत ज़्यादा फरमाते हैं, आसमान दुनिया पर तशरीफ़ ले आते हैं, तो जितने भी काम हैं दीन के वो वही रहते हैं। फ़र्क इतना है कि कबूलियत की घड़ियाँ उनको वैल्यूबल बना देती हैं। तो इस चीज़ को हमें समझने की ज़रूरत है। और ये जो जितनी भी ख़राब चीज़ें माशरे में आ गई हैं कि साहब ये और वो अजीब तरह के दुआएं अमलियात वगैरह, इनसे बचें और सादा सा दीन, बहुत आसान सा दीन जो हमारा है इसको फॉलो करें। दीन इतना मुश्किल हो गया है कि एक आम आदमी, एक गैर मुस्लिम जो नया मुसलमान होता है वो परेशानी में आ गया है कि यार आखिर किस चीज़ को फॉलो करे, ऐसा दीन उसको मिल गया है कि वो परेशान हो जाएगा। तो भाई दीन बहुत सिंपल है, बहुत सादा है, बहुत आसान है, बच्चा बड़ा बूढ़ा नौजवान सब इसको आसानी से समझ सकते हैं, इस पर अमल कर सकते हैं। इतना मुश्किल नहीं है जितना इसको मुश्किल बना दिया गया है।
अब आप बताएं वो जो नफली नमाजें चल रही हैं उसमें साहब ये 50 बार ये सूरत पढ़ो, 50 बार ये सूरत पढ़ो, आदमी का जहन हैरान हो जाएगा भाई, आदमी का जहन एकदम परेशान हो जाएगा कि यार ये क्या चीज़ कर रहा हूँ मैं। तो इस चीज़ को हमें समझने की ज़रूरत है कि इस रात को इबादत में गुजारिए, जितने भी दीन के अच्छे काम हैं उनको करिए, आप नमाज़ें पढ़िए, कुरान मजीद की तिलावत करिए, लेकिन ये जितने भी मखसूस आमाल हैं ये इसका कोई सबूत नहीं है। और बिला वजह की ये बातें एक माइंड को उलझाने के लिए, चूँकि आजकल एक यूनिक चीज़ें लोगों को पसंद आ रही हैं, तो हर चैनल वाला और आजकल के मौलवी में भी तो गलत मौलवी होते हैं ना, वो इस चीज़ को दे रहे हैं कि साहब ये करो ये करो, क्योंकि अगर वो गलत कहेंगे तो फिर आप लोग उन पर चढ़ बैठोगे, तो ज़ाहिर है वो भी अपनी जान बचाने के लिए ठीक है भाई ये ले जाओ। तो मेरी अपने तमाम भाइयों से दरख्वास्त है कि इस सिलसिले में आप थोड़ा सा माइंड को यूज़ करें, इस्लाम को सीखें, किताबों से पढ़ें और अहादीस मुबारक का मुताला करें, इंशाल्लाह सारी चीज़ें दूर हो जाएंगी। तो इस रात में आप कोई ख़ास अमल वज़ाइफ नमाज वगैरह के चक्कर में नहीं पढ़ना है, सादा सी नमाजें जो रोज़ाना आप पढ़ते हैं वही रात में पढ़ें। अल्लाह ताला दिल से अमल को कबूल करते हैं कि मेरे बंदे ने कितने दिल से अमल को किया है। अल्लाह ताला अमल करने की तौफीक मरहमत फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।